खबर है कोडीन कफ सिरप मामले से जुड़ी हुई। आरोपी शुभम के घर को सीज करने वाली है पुलिस। करीब 28 करोड़ की संपत्ति सीज की जाएगी। कोर्ट के आदेश पर आरोपी के खिलाफ कार्रवाई होगी। एक बड़ी कार्रवाई उत्तर प्रदेश के अंदर कोडीन कफ सिरप मामले से जुड़ी हुई। आरोपी शुभम के घर को सीज करने की तैयारी इस वक्त हो रही है। करीब 28 करोड़ की यह संपत्ति है जिसे सीज किया जाएगा। कोर्ट के आदेश पर यह कार्रवाई की जाएगी। 28 करोड़ कीमत बताई जा रही है संपत्ति की, जिसे सीज किया जाएगा। आरोपी शुभम के घर को सीज करने की कार्रवाई पुलिस की तरफ से की जाएगी। पूरा मामला कोडीन कफ सिरप से जुड़ा हुआ है।